चलो देखते हैं कौन से मुल्क की टेप इस लड़की को रोक पाती है। सबसे पहले चाइना का चेक किया। अरे वाह, ये तो टूट गया। चलो पाकिस्तान का टेप लगा कर देखते हैं। अरे वाह, ये तो बहुत मजबूत है, पाकिस्तान तो जीत गया। चलो अब इंडिया का टेप लगा कर चेक करते हैं। लगता है ये भी मजबूत है। वाह, ये भी मजबूत है। लेकिन अगर आप इंडिया से प्यार करते हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दें। लेकिन आखिर में ये टेप